हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, होप करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे, लेकिन मैं बिल्कुल भी बढ़िया नहीं हूँ। क्योंकि गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं मोटर ब्लॉगर हूँ और एक बाइकर एंथुजियास्ट हूँ, तो बाइकिंग पर कंटेंट्स बनाता हूँ। सो बाइकिंग के लिए मतलब ब्लॉगिंग के लिए गाइस, बेसिकली अगर कोई आप नॉर्मल ब्लॉगर होते हैं तो आपको कुछ भी चल जाता है। जैसे कि आप कैमरे से भी बना सकते हैं, फ़ोन से भी बना सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन अगर आप एक मोटर ब्लॉगर है, स्पेसिफिक मैं बात कर रहा हूँ, तो आप लोगों को जो है एक कैमरे की ज़रूरत पड़ती है। और वो भी ऐसा वैसा कैमरा नहीं, एक्शन कैमरा। सो एक्शन कैमरा बहुत ज़रूरी होता है कई मोटर ब्लॉगिंग के लिए, जैसे आप लोगों को पता होगा। कई लोग मोबाइल से भी बनाते हैं, लेकिन मुझे ये सब नहीं ज़्यादा समझ आता। और अगर आप एकदम परफेक्ट वीडियो चाहते हैं तो आपको एक एक्शन कैमरा परचेज़ करना ही पड़ेगा। सो कई मार्केट में कैमराज आते हैं, जैसे कि एसडी कैम, ये वो। लेकिन मैं ये सब नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं भी नहीं रिकमेंड करता हूँ कि होते हैं गाइस चीप, 7 8 10 हज़ार तक मिल जाते हैं, लेकिन उनकी क्वालिटी बहुत ही घटिया होती है। सो मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करूँगा, और कोई एस जे कैम वाला बुरा ना माने मेरी इस वीडियो का। क्योंकि गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं, कई लोग बुरा मान जाते हैं कि आप इनको गलत बोल रहे हैं। मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ गाइस, वो बहुत अच्छे कैमरा है अपने प्राइस के हिसाब से। लेकिन जैसे मैं हूँ, मुझे अपनी क्वालिटी हमेशा टॉप नॉच चाहिए होती है। तो उसके लिए गाइस सबसे बेस्ट रहता है कि आप सबसे बेस्ट से बेस्ट चीज़ खरीदें। मतलब अगर आप पैसा लगाएं तो आपको वसूल लगे। अगर आप 7 8 हज़ार पे कर रहे हैं तो एस कैम आपको बहुत सही दे रहा है। लेकिन अगर आप 25 30 हज़ार का बजट रखते हैं तो आप फिर एक्सपेक्टेशन बहुत हाई ले जाते हैं। तो ऐसे ही मैंने भी गाइस एक कैमरा खरीदा था, एक्शन कैमरा, जैसे कि मैं बता रहा हूँ। वो है मेरा ये GoPro Hero 8 ब्लैक, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। सो कोई मतलब क्या बताया जाएगा, इस ये वीडियो इसीलिए बनानी पड़ रही है, आप लोगों ने थंबनेल देख ही लिया होगा कि ये गाइस मैंने लिया था पिछले साल जुलाई में, और मैंने अपना चैनल स्टार्ट किया सितंबर के अराउंड। सो यही सब था गाइस। लेकिन मेन चीज़ क्या है कि अभी मैं एक हफ्ते पहले इसको यूज़ किया था वीडियोस बनाने के लिए। 2 3 वीडियो मैंने बनाई थी, और उसके बाद मैंने इसको ला के रख दिया। अब रखने के बाद क्या है, इसके एक हफ्ते रखा रहा क्योंकि मैंने कोई कंटेंट नहीं बनाया। क्योंकि आप लोग जानते हैं एडिटिंग करने में और इन सब चीज़ों में बाकी अपनी पर्सनल लाइफ भी है, तो उस चक्कर में जो है थोड़ा सा मैं बिजी हो गया। और एक हफ्ता जो है गई, ये एकदम स्टिल पड़ा रहा, मतलब ऐसे ही रखा था कोने में। ना ये पानी में गिरा है, ना आप लोग देख सकते हैं इस पर कोई भी स्क्रैच वगैरह है। तो ये सब तो है ही गई। सो अब क्या हुआ कि एक हफ्ते बाद जब मैं इसका पावर बटन जो है इधर दिया हुआ है, इसको ऑन कर रहा हूँ, तो ये टर्न ऑन नहीं हुआ। मतलब ये देखिए, मैं दबा रहा हूँ बटन, देख सकते हैं आप लोग पूरी तरीके से। तो ना कोई लाइट आ रही है आगे, ना मतलब पीछे ना आगे, दोनों तरफ कोई लाइट नहीं, कोई एक्शन नहीं। तो मैंने कहा हो सकता है कि एक हफ्ता हो गया रखा है, वैसे तो बैटरी नहीं जाती, मुझे अच्छे से याद रहता है मैंने अपना चार्ज मतलब GoPro कब चार्ज किया है, कब इसकी बैटरी कितनी है। क्योंकि मैं गाइस कंटेंट बनाता रहता हूँ आए दिन। कभी कदार होता है कि एक हफ्ता स्किप हो जाता है अगर मैं ज़्यादा वीडियो 2 3 बना लेता हूँ, क्योंकि एडिटिंग में भी टाइम लगता है। तो इसलिए गाइस मैंने मतलब इतना फ़र्क नहीं देखा। लेकिन मुझे अच्छे से याद था कि इसको मैंने आखिरी बार चार्ज किया था 80 90% रखा हुआ था। मैंने कहा कोई बात नहीं, कभी कभी GoPro ग्लिच करते हैं बहुत लोगों के, तो GoPro में बहुत सारी प्रॉब्लमें आती हैं। लेकिन मेरे कैमरे में अभी तक गाइस कोई प्रॉब्लम मतलब आई नहीं थी अभी तक। और एक बार बस आई थी, वो भी वीडियो जब मैं बना रहा था तो बीच से कट जाती थी, बस ये प्रॉब्लम थी। तो वो मैंने SD कार्ड नया खरीदा तो वो भी सॉल्व हो गई थी। लेकिन उसके बाद गाइस मतलब जैसे ही मतलब एक साल बस हुआ, आप लोग समझ रहे होंगे, सितंबर में मतलब मैंने पिछले साल लिया और अगस्त चल रहा है। सो गाइस, ये जब मैंने चार्जिंग पर लगाया तो मैंने सोचा कि चार्ज हो जाएगा यार, सही हो जाएगा। चार्ज पे लगाया, अब ना इसमें कोई लाइट आ रही है ना कुछ आ रहा है। अब भाई मैं एकदम शॉक हो गया कि यार ये क्या हो गया, एकदम से जज्बात बदल गए, हालात बदल गए, कुछ मेरे समझ नहीं आया। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, हैंग कर जाते हैं। तो कई लोग क्या करते हैं कि ये जो है अपना खोलते हैं और यहाँ से बैटरी निकाल देते हैं। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। ये अपनी GoPro की बैटरी आती है इस टाइप की। सो ये निकालते हैं लोग, थोड़ा बहुत फूकते उगते हैं और अंदर इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लाइट जल जाती है या तो यहाँ पर लाइट जलती है, मतलब दोनों ही जलती हैं, लेकिन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो देखिए इसमें कोई लाइट नहीं है। अगर पावर ऑन भी कर रहे हैं तो भी कुछ नहीं हो रहा, एकदम डेड है इस टोटली। सो ये भी मैंने ट्राई किया, इससे भी काम नहीं बना। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं यार, GoPro है, एक आध बार प्रॉब्लम आ जाती है। तो मैंने एक और ट्राई लिया कि चलो इसको चार्ज करते हैं। चार्ज पे भी मैंने इसको लगा के देख लिया। चार्ज पे लगाने के बाद भी मतलब गाइस इसका कोई रिस्पॉन्स नहीं है। 1 घंटा 2 घंटा मैंने चार्ज लगा के रखा,
मैंने कहा ओवर चार्ज भी ना करेंगे, पता चला बैटरी में कोई इशू आ जाए, इसलिए मैंने साइड कर दिया सब कुछ। उसके बाद मुझे लगा गाइस एक बार, क्योंकि SD कार्ड से प्रॉब्लम हो चुकी थी, तो मैंने कहा यार SD कार्ड इसका जो है निकाल के एक बार देख लेते हैं, हो सकता है उसकी वजह से इशू आ रहा हो। तो गाइस आप लोग इसमें देख सकते हैं मेरे कोई भी इस टाइम SD कार्ड नहीं पड़ा है। ये SD कार्ड का स्लॉट होता है, दिख रहा होगा आप लोग को, होप करता हूँ। सो SD कार्ड इसमें कुछ भी नहीं पड़ा है, एकदम ब्लैंक, क्योंकि मैंने निकाल दिया था। उसके बाद भी मैंने चार्ज किया, सब कुछ किया, एकदम गाइस एब्सोल्युटली डेड हो चुका, मतलब कुछ भी काम नहीं कर रहा। अब मेरा यार और दिमाग खराब, रात के 3-4 बजे थे, मुझे कंटेंट भी अगले दिन शूट करने जाना था। तो मैंने सोचा था यार नहीं सोएंगे, क्योंकि ज़्यादातर मेरे साथ ये होता कि मुझे अगर सुबह कोई कंटेंट बनाना होता तो मैं नहीं सोता हूँ रात में। अब यार मैं इतनी टेंशन में कि मेरा कैमरा यार एक दिन पहले ही शूट के वो भी ख़राब हो गया। और मेन चीज़ ये भी नहीं है गाइस, चलो शूट एक छूट या आदमी का कोई इतनी दिक्कत नहीं, दोबारा बना सकते हैं। लेकिन अब आप लोग समझिए कि मेरा चैनल जो है, मैंने जुलाई में अपना कैमरा परचेज़ किया था और सितंबर में मैंने अपना चैनल स्टार्ट किया था। तो सितंबर से, मतलब जैसे कि आप लोग जानते हैं यूट्यूब की मोनेटाइजेशन पॉलिसी होती है 1 साल की, मतलब 1 साल में आपको 4000 मतलब आवर्स कंप्लीट करने पड़ते हैं और 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने पड़ते हैं। सो 1 के सब्सक्राइबर्स तो मेरे अभी गाइस हो ही गए, जैसे कि आप लोग जानते हैं। तो थैंक यू सो मच सब लोग जो भी मुझसे प्यार करते हैं, जो भी मुझे चाहते हैं, उन्होंने गाइस मुझे बहुत सपोर्ट किया और 1 के तक पहुंचा दिया। लेकिन गाइस एक चीज़ और चाहिए थी कि अपना वॉच टाइम पूरा नहीं होता। लेकिन मुझे अपनी ऑडियंस पर पूरा भरोसा था कि गाइस मेरी वीडियो देखते हैं लोग, मेरा मतलब हो जाएगा वॉच टाइम, कोई बहुत बड़ी डील नहीं है। 1,000 बचा है और 1 महीना था पूरा, तो मैंने कहा यार आराम से वीडियो वगैरह बनाएंगे बढ़िया बढ़िया आप लोगों के लिए और हो ही जाएगा। लेकिन गाइस मतलब 1 ही महीना बचा है, मतलब अब आप लोग जान रहे अगस्त चल रहा है, सितंबर तक मुझे अपना वॉच टाइम पूरा करना है और मेरा गोप्रो खराब, मतलब एकदम डेड। और आप लोग समझ सकते हैं मोटर ब्लॉगर के लिए कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, उसका मेन कैमरा अगर ख़राब हो जाए तो मतलब इसके बिना तो यार ख़त्म ही है चैनल। तो अब क्या ही बताएं गाइस, कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे। मैंने कई चीज़ें भी देखी, कई चीज़ें ट्राई की, सब कुछ कर लिया, एक आध दुकानों पर भी दिखवा लिया, लेकिन कोई सलूशन मुझे इस चीज़ का नहीं मिला है। और सबसे बड़ी बात है कि वारंटी भी इसकी मतलब ख़त्म हो चुकी है, एक्सपायर हो चुकी है, क्योंकि 1 साल हो ही चुका है। जुलाई में मैंने परचेज़ किया था, अगस्त चल रहा है। सो अब वही है, एक आखिरी ऑप्शन है कि मैं कस्टमर केयर जो भी है इनका, क्योंकि यहाँ इंडिया में तो इन लोग का कुछ है नहीं, मतलब मेन सपोर्ट जो है, अगर मैं किसी ऑथराइज उसमें जाता हूँ तो सर्विस सेंटर भी नहीं, खासकर लखनऊ में तो कुछ भी नहीं है, दिल्ली या नोएडा मुझे भागना पड़ेगा फिर फर्जी इसके लिए। सो अब वही है कि इनके एक बार उन पर मैं कांटेक्ट करता हूँ, जो भी इनकी वेबसाइट है उससे अगर कुछ हेल्प हो पाती है तो देखते हैं। वरना गाइज एक आप लोग से बहुत ही मतलब रिक्वेस्ट है कि मेरी जितनी भी वीडियो मैंने बनाई हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और बिना स्किप करे देखिए, ताकि गाइज मेरा वॉच टाइम कंप्लीट हो। और 3-4 वीडियो जो मैं बता रहा था मेरे पास रखी हुई हैं, वो मैं 2-3 दिन पर डालता रहूँगा। आप लोगों को कंटेंट गाइज बिल्कुल मिलता रहेगा, उसकी चिंता मत करिए। और 15 अगस्त के लिए भी यार थोड़ा बहुत बढ़िया सोचा था कंटेंट, लेकिन अब गोप्रो है ही नहीं, तो यार क्या करें, अपने आईफोन जो नया लिया है उसी से बना लेंगे वीडियो कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए। मतलब खाली तो नहीं जाने देंगे यार, आप मेरे चैनल पे हैं तो कुछ ना कुछ एक्साइटमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा ही, कुछ ना कुछ नया। लेकिन एक्सपेक्ट मत करिए कि गोप्रो वाली जो मैं आप लोगों को फुटेज देता था बाइक चलाते हुए वो मिल पाएगी, मुश्किल है। मतलब देखते हैं, कुछ जुगाड़ बैठाते हैं, क्योंकि मैं फ़ोन तो अब हेलमेट में नहीं लगाने वाला, इतना महंगा यार रिस्क लेके कि फ़ोन गिर जाए उड़ जाए 100-150 की स्पीड पर। लेकिन जो भी है अपन के आपके लिए 15 अगस्त को बढ़िया कंटेंट लाएंगे, मतलब उसी डेट को नहीं लाएंगे, उस दिन तो शूट करेंगे, 2-3 दिन बाद आ जाएगी वीडियोस, मे बी 16, 17, 18 के बीच में किसी भी दिन। और ये वीडियो जो है मैं कल ही डाल दूंगा, क्योंकि मुझे आज वीडियो डालनी थी, लेकिन यार जब कैमरा ही नहीं सही है तो यार कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। मतलब गुड न्यूज़ गाइस इस महीने तो बहुत मिली, जैसा कि आप लोग जानते हैं 1 के सब्सक्राइबर्स आप लोगों ने कंप्लीट करा दिए, आईफोन मैंने परचेस कर लिया। अब यार गोप्रो मेन ख़राब हो गया यार, जो अपनी मेन चीज़ है, जो अपनी ताकत है वही नहीं रही, तो बहुत बड़ी दिक्कत है यार मेरे लिए। समझ नहीं आ रहा, अगर आप लोगों को कुछ मालूम हो तो हेल्प करें मेरी, मतलब इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं आप लोग अगर आप लोगों को कुछ इस बारे में नॉलेज हो तो। बाकी मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा इसको किसी तरीके से ठीक कर लिया जाए, क्योंकि यार अगर ये नहीं चलेगा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। सो गाइस आप लोगों का बहुत बहुत सपोर्ट मुझे चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। गोप्रो मेरा ख़राब हो चुका है और वीडियो कंटेंट बहुत मुश्किल है बनाना इस टाइम, मतलब ज़्यादा ज़्यादा गाइस मैं खड़े होकर वीडियो आप लोगों को दे पाऊँगा, लेकिन जो मैंने आप लोगों को बताया बैठ के जो अपना रेडिंग वाला पोस्चर होता है वो आप लोगों को नहीं मिल पाएगा मेरी वीडियोज़ में, तो उसके लिए सॉरी।
बाकी गाइज प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। जो लोग भी देख रहे हैं, ज़्यादातर लोग गाइज जैसे कि आप लोग जानते हैं, देखते हैं, सब मुझसे प्यार करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब हर आदमी नहीं करता है। तो यार सब्सक्राइब प्लीज़ करो। तो यही सब है यार। और वॉच टाइम गाइज पूरा दिलाने के लिए आप लोग यही करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो देखिए बिना स्किप किए, ताकि यार 1000 घंटा भी मेरा पूरा हो जाए। और एक ही महीना बचा है, गोप्रो भी मेरा ख़राब हो गया। सो इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट। सो अब देखते हैं इसका जो भी जुगाड़ होता है, जो सोल्यूशन मिल पाता है मुझे, वो मैं आप लोगों को जल्द से जल्द पहुंचाऊंगा। लेकिन अगली वीडियो श्योर है कि 15 अगस्त ही वाली बनाएंगे, क्योंकि उससे पहले का कुछ हो नहीं सकता। कल 14 अगस्त है और कल तो कुछ हो ही नहीं पाएगा। बात करेंगे जो भी करेंगे, अगर होगा तो मैं आप लोगों को सुना दूंगा, अगर मेरे पास रिकॉर्डिंग वगैरह आएगी तो। बाकी उसके अलावा तो कुछ कर नहीं सकते हैं। और 15 अगस्त को गाइस कोशिश करते हैं कुछ बढ़िया बनाने की आप लोगों के लिए। बस आप लोगों का पूरा सपोर्ट चाहिए गाइस। सो मिलूंगा आप लोग से किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी या, गुड।